प्रेगनेंसी टेस्ट पॉजिटिव आती है, एक कॉमन क्वेश्चन होता है कि बच्चे की धड़कन कब दिखाई देती है। तो इसके लिए सबसे पहले हमें स्कैन करना पड़ता है, जिसे हम अर्ली प्रेगनेंसी स्कैन बोलते हैं। ये स्कैन आपके लास्ट मेंस्ट्रुअल पीरियड्स के हिसाब से देखते हैं। अगर आपके पीरियड्स रेगुलर है और आपका ओवुलेशन टाइम पे हो रहा है, तो आपके बच्चे की धड़कन 6 वीक्स में पता चलती है और वो 110 से लेके 130 बीट्स पर मिनट होती है। वही आपके पीरियड्स अगर इरेगुलर है और आपका ओवुलेशन थोड़ा लेट हो रहा है, तो बच्चे की धड़कन 7 to 8 वीक्स में पता चलती है और वो 110 से लेके 160 बीट्स पर मिनट होती है।